अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। अच्छा जी, आज आपके सामने एक नई ये देखो, ये आज हम जो ब्लेंड है उसमें ये सीखेंगे कि ये मिलके क्या साउंड बनाते हैं, ठीक है। और इसके साथ हम मुख्तलिफ वर्ड्स की प्रैक्टिस करेंगे और अच्छी अच्छी तस्वीरें देखेंगे और हम ब्लेंड्स की प्रैक्टिस, ताकि आप बन जाएं ज़बरदस्त रीडर। आगे चलते हैं जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं। गाइल्स मॉन्टेसरी स्कूल। अच्छा जी स्टूडेंट्स, आज हमारा मॉन्टेसरी फोनिक्स का लेसन नंबर है 52। अब हम पहुंच गए एडवांस फोनिक्स में, यानी कि हम हायर फोनिक्स में, जहां आप बहुत मुश्किल मुश्किल अल्फाज पढ़ना सीखेंगे, ठीक है। हमारा मकसद है आप जबरदस्त बन जाएं रीडर। आगे चलते हैं। अच्छा जी स्टूडेंट्स, ये देखो यहाँ पे आपको मिल गया मिस्टर पैरेट और मिस्टर टैरेट। आपको इनकी शक्लों में कोई फर्क नजर आ रहा है? नहीं, एक ही जैसे ना, एक ही जैसी साउंड है। यहां साउंड क्या है? ओ। यहां साउंड क्या है? ओ, वेरी गुड। अच्छा जी, अब रूल ये है कि हम किसी के साथ फ्रेंडशिप कर लेंगे पर साउंड नहीं बदलेंगे, साउंड सेम रहेगी, ठीक है। अब ये देखिए, यहां पे करेंगे फ्रेंडशिप, ये इन्होंने कर ली वाह के साथ फ्रेंडशिप, ठीक है। रूल क्या है? साउंड नहीं बदलेगी। ये साउंड है ओ और ये भी साउंड है ओ, ठीक है जी। आगे चलते हैं जनाब। आज हम इस ओ के साथ ब्लेंड सीखेंगे, ठीक है। ये ओ, ये तो हमने पहले आपको सिखा दी। इस ओ के साथ ब्लेंड सीखेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले आ गया हमारे पास पहला वर्ड। पढ़ते हैं ये साउंड क्या आप सबको पता है? ब। आज ही हमने सीखी क्या? ओ। क्या बना? बो। यस, गुड जॉब, वेल डन। बो क्या चीज होती है? बो एक तो होता है, बो होता है झुकना। एक बो होती है ये जो टाई के ऊपर छोटी सी ये नॉट लगी, तो इसको भी हम कहते हैं बो। चलते हैं आगे जनाब। अच्छा जी, आगे हमारे पास नया वर्ड जी। ये साउंड क्या? रर। ये क्या है? ओ। क्या बना? रो। यस, गुड जॉब, वेल डन। रो क्या होता है? रो हम कहते हैं कतार को। ये देखें, ये जो है कतार, इसको रो कहते हैं। रो वैसे बोट को चलाने को भी हम कहते हैं रोइंग, ठीक है। आगे चलते हैं जनाब जी। अच्छा जी, ये साउंड आज हमने सीखी ओ जी। फ ओ ल, ये दो ल, एक दो पढ़े। फ ओ ल, फॉल। ये क्या साउंड? ओ फॉल, ओ फॉलो। यस, गुड जॉब, वेल डन। फॉलो क्या होता है? फॉलो होता है एक दूसरे के पीछे आना, इसे हम कहते हैं फॉलो। जैसे ये देखो, डोंकीज एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं जी। अच्छा यार, ये देखो, ये साउंड आपको पहले से हमने सिखाया। क्या साउंड है? ये साउंड है फ्रेंडशिप साउंड। इसे हम वैसे डायग्राफ कहते हैं। फ्रेंडशिप साउंड है। क्या साउंड है? ये क्या साउंड है? आज हमने इसकी ओ। क्या बना? ओ शो। यस, गुड जॉब। शो का मतलब होता है दिखाओ। यहां हो गया है लड़के का मोटरसाइकिल पे चालान और पुलिस वाला कह रहा है यार अपना लाइसेंस शो कराओ, ठीक है जनाब। आगे चलते हैं जी। जी जनाब, एक आ गया नया वर्ड जी। ये साउंड क्या है? कर। ये क्या है? ओ। क्या बना? क्रो। यस, गुड जॉब, वेल डन। क्रो क्या होता है? क्रो होता है ये कौवा और ये है फॉक्स। द क्रो एंड द फॉक्स एक जबरदस्त स्टोरी है, आपने उम्मीद है पढ़ी होगी, नहीं तो इंशाल्लाह हम कहीं कोशिश करेंगे आगे पढ़ें, ठीक है। आगे जी। अच्छा जी, ये है हमारे पास, आपको अभी तक प्रैक्टिस तो हो जानी चाहिए अगर आपने सारी वीडियो। गर। ये क्या? गर। और ये साउंड क्या? ओ ग्रो। यस, गुड जॉब, वेल डन। ग्रो क्या होता है? ग्रो होता है उगाना, जैसे गुड़िया उगा रही है पौधा। जनाब आगे चलते हैं जी। ये क्या बना? गल। और ये क्या? ओ। क्या बना? ग्लो। यस, गुड जॉब, वेल डन। ये क्या है? ग्लो होता है किसी भी चीज का ऐसे ग्लो करना, ठीक है। इसको रोशनी देना, ग्लो करना। जैसे हम कहते हैं आपकी स्किन बड़ी ग्लो कर रही है, ठीक है, तो ग्लो का मतलब बड़ी शाइनिंग है। तो यहां पे ये देखो, बाकी सब चीज डार्क है, ये अंदर से कर रहा है ग्लो जी। ये इसको पढ़ते हैं बल। और ये आवाज क्या? ओ। क्या बना? ब्लो। यस, गुड जॉब, वेल डन। ब्लो क्या होता है? ब्लो होता है फूंक मारना, जोर की, जैसे हम कहते हैं ना ब्लोइंग द स्नो, ठीक है। इनके हाथ में स्नो है जिसको ब्लो कर रहे हैं जी। ये साउंड क्या है? आपको हमने बहुत सिखाई है। अगर आपने पीछे फल, क्या बना? फल। ओ फ्लो। यस, गुड जॉब, वेल डन।
फ्लो क्या होता है? फ्लो होता है भाव। जैसे ये देखो, ये नदी का भाव है, इसमें भेड़ पानी पी रहा है, तो वाटर फ्लो जैसे हम कहते हैं। ठीक है, आगे चलते। जी, ये क्या है? सल, क्या बना? सल। आगे क्या? ओ स्लो, वेरी गुड, गुड जॉब। अच्छा जी, स्लो क्या होता है? स्लो होता है आहिस्ता होना, बहुत आहिस्ता आहिस्ता चलना। जैसे ये जो हमारा टर्टल है, ये चलते हैं वेरी स्लो। ठीक है जी, आगे चलते हैं। जी, ये साउंड क्या है? स न, सन। ये साउंड आज हमने, ओ स्नो, यस, गुड जॉब, वेल डन। स्नो आप सबको पता है, बर्फबारी बड़े मजे की चीज होती है जी, बर्फबारी। आगे चलते हैं जनाब। अच्छा जी, अब ये हम इनको करते हैं ब्लेंड। अच्छा, ये साउंड है थ, हमने आपको सिखाई हुई है, इसके साथ हमने ब्लेंड आपको सिखाए हुए। ठीक है, अगर आपको ये साउंड दोनों मिलके थ साउंड में, थ र, क्या बना? थर। और आगे ही क्या है? ओ थ्रो, यस, गॉड जॉब, वेल डन। थ्रो क्या होता है? थ्रो होता है फेंकना। जैसे ये देखो, वॉलीबॉल खेल रहे हैं, तो वो उनकी तरफ थ्रो कर रहे हैं, ये इन्होंने इनकी तरफ बड़ी बॉल थ्रो की और बड़े वाले इनकी तरफ छोटी बॉल थ्रो की। जी, अच्छा जी, ये साउंड आपको पता है कि अभी हमने सिखाई आपको, क्या थ, क्या साउंड बनाती है? थ। इसके आपको हमने पीछे वीडियो भी बनाई है, अगर आपने देखी है। ये दोनों मिलके क्या साउंड? गर। ये आज हमने ओ थ, गर, ओ थ, ग्रोथ, यस, गॉड जॉब, वेल डन। जी, ग्रोथ क्या होता है? पैदा होना, नशो नुमा पाना। जैसे ये कर रही हैं ग्रो, और ग्रोथ जब कोई चीज पैदा हो जाती है और उसकी पैदाइश को हम कहते हैं ग्रोथ। जी, अच्छा जी, हमारे पास आ गया एक नया वर्ड। अच्छा, ये क्या साउंड है? आपको पता है, य। ये क्या साउंड है? य। ठीक है जी, ये इसकी साउंड य भी, य, ए, ल, य, ए, ल, यल। ये साउंड क्या है? ओ येलो, यस, गॉड जॉब, वेल डन। येलो क्या होता है? येलो ये वाला कलर होता है। ये जो बॉय है, इनके पीछे जितना कलर, इसको हम कहते हैं इट्स अ येलो कलर। ठीक है जनाब, आगे चलते हैं हम। जी, आगे हमारे पास एक नया वर्ड ब्लेंड करने के लिए। जी, ये क्या क्या साउंड है? ए, ल, एल, ए, ल, एल, बा, ओ बो, एल्बो, यस, गॉड जॉब, वेल डन। एल्बो, एल्बो क्या होता है? एल्बो ये जो आपका बॉडी का पार्ट होता है, जिसे हम कोहनी कहते हैं, इसको हम कहते हैं एल्बो। जी, आगे चलते हैं। जी जनाब, अच्छा जी, ये साउंड क्या है? वो, ई, क्या बना? विन। तोड़ के जरा पढ़ते हैं ना, वो, ई, विन, ड, ओ, डो, विन, डो, यस, गॉड जॉब, वेल डन। विंडो क्या चीज होती है? ये देखिए, खिड़की को हम कहते हैं विंडो। इस तरह आज हमने सारी वर्ड्स की कर ली ब्लेंडिंग और बड़ा मजा आया। उम्मीद है आपने भी सीखा होगा। आपने करनी है बहुत सारी प्रैक्टिस ताकि आप बन जाएं जबरदस्त रीडर। अल्लाह हाफिज।